भूखड़ मोटू और टकले पतलू ने मिलकर एक बहुत ही शानदार लकड़ी का ट्रक बनाया। दोनों खुशी खुशी उसे लेकर शहर में घूमने निकले। लोगों ने जब ट्रक को देखा तो वे हैरान रह गए और उनकी कारीगरी की तारीफ करने लगे। तभी जॉन अपने 2 गुंडों के साथ वहां आ पहुंचा। उसने मुस्कुराते हुए कहा कि ट्रक तो अच्छा है, लेकिन मन ही मन वो जल रहा था। इसी जलन में उसने अपनी आग उगलने वाली गन से ट्रक पर निशाना साधा। मोटू ये देखकर सदमे में आ गया और इससे पहले कि वे कुछ समझ पाते, जॉन ने पूरे ट्रक को जलाकर राख कर दिया। मोटू और पतलू हक्के बक्के रह गए। उनकी आंखों में आंसू आ गए, क्योंकि उनकी मेहनत का बना हुआ सपना चंद पलों में ही खत्म हो गया था। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया